नमस्कार साथियों, जैसा कि आप देख पा रहे हैं 9 अप्रैल 2021 की एक धमाकेदार न्यूज़ आई है, जिसमें यूपी SSSC के द्वारा एक 2019 में कराई गई परीक्षा का रिज़ल्ट डिक्लेयर किया गया है। तो ये बहुत ही बड़ी खुशखबरी की बात हो जाती है, क्योंकि लगभग 2 साल से ज़्यादा का टाइम हो गया और जनवरी में इसका एग्ज़ाम कंडक्ट कराया गया था। और लगभग कितना टाइम हो गया आप खुद देख सकते हैं। तो जनवरी 2020 में इसका एग्ज़ाम कंडक्ट कराया गया था। उसके बाद से अभी तक इंतज़ार करते करते आज जाके इसका रिज़ल्ट आया है। तो 9 अप्रैल को रिज़ल्ट डिक्लेयर किया जा चुका है। और आपको बता दें, इसमें एक कट ऑफ, बहुत ही चौंकाने वाली कट ऑफ रिलीज़ की गई है, जो कि महिला की है। महिला की 43.45 कट ऑफ रिलीज़ की गई है, जो एक चौंकाने वाली बात हो जाती है। तो यहाँ पे कट ऑफ आप लोगों ने देख लिया है, बहुत से यूट्यूब चैनल और आयोग के वेबसाइट से आपने देख लिया होगा, मगर यहाँ पे हम फाइनल कट ऑफ जो टाइपिंग टेस्ट के बाद कट ऑफ जाने वाली है, उसके बारे में यहाँ पे हम डिस्कस करने वाले हैं। तो आप पूरा वीडियो देखें और यहाँ पे हम विभिन्न बातों को मद्देनज़र रखते हुए आपको यहाँ पे कट ऑफ दिखाएँगे। और मेरा विश्वास है कि आप इस कट ऑफ को देखने के बाद कोई अन्य वीडियो फाइनल कट ऑफ का नहीं देखेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। जैसा कि आपको पता है, ये कट ऑफ रिलीज़ की गई है। इसमें कितने अभ्यर्थी पास किए गए हैं, पास आउट किए गए हैं 1403 पद के सापेक्ष 13,954। ठीक है, लगभग 10 गुना से 1, 2, 4 कम अनुपात में। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं अनारक्षित के लिए 42.23 गई है और अनुसूचित जात के लिए 40.82 गई है। और अगर ST की बात करें तो 33 गई है, सबसे कम इसकी है। और अन्य पिछड़ा वर्ग के बराबर है, EWS की बराबर है। तो यहाँ पे इनको सबको किसी को आरक्षण का फ़ायदा नहीं मिला, ना इनको किसी को नहीं मिला। और स्वतंत्रता संग्राम सेनानी के आश्रितों को कट ऑफ थोड़ा बहुत आरक्षण का फ़ायदा मिला है। साथ ही देखें, अगर भूतपूर्व सैनिकों को 31.19 और विकलांग के लिए 39.40 और विकलांगजन की भी बहुत तगड़ी कट ऑफ गई है, जो कि उम्मीद से ज़्यादा है। और महिला का 43.45, जो कि एक बड़ी कट ऑफ अब तक के इतिहास में रिलीज़ की गई है। उक्त कट ऑफ अंक नॉर्मलाइजेशन के स्कोर पर आधारित है, मतलब कि नॉर्मलाइजेशन हुआ है, उसके आधार पर कट ऑफ यहाँ पर रिलीज़ की गई है। तो आइए देख लेते हैं फाइनल कट ऑफ कितनी जाएगी। आपको पता है, ये जो रिज़ल्ट डिक्लेयर हुआ है केवल 65 मार्क्स पर डिक्लेयर किया गया है। ठीक है, प्लस 35 मार्क्स का जो होना है, अगला चरण होना है, जिसमें इंटरव्यू के मार्क्स नहीं जोड़े जाएंगे। इंटरव्यू मतलब कि टाइपिंग टेस्ट। आप इंटरव्यू को वाइवा टेस्ट मत समझिएगा, इंटरव्यू मतलब कि टाइपिंग टेस्ट। पहले भी इंटरव्यू और टाइपिंग टेस्ट दोनों होता था, मगर अब की बार केवल टाइपिंग ही होगी। तो इसी को आप इंटरव्यू मान सकते हैं, क्योंकि ये आपके फिजिकल मतलब कि टाइपिंग स्किल देखी जाती है। तो आपका एक प्रकार से इंटरव्यू ही देखा जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो लोग टाइपिंग टेस्ट पास कर लेंगे, उनमें कितनी कट ऑफ वाले स्टूडेंट्स पास आउट किए जाएंगे, मतलब कि 10 गुना बुलाया गया है। तो आपको पता है 9 तो फेल होंगे ही, 100% फेल होंगे। ठीक है, 1 पास होगा 10 में से। तो किस आधार पे यहाँ पे कट ऑफ बनाई जाएगी, और घबराने की बात नहीं है, क्योंकि यहाँ पे हम पूरी जानकारी देंगे और आपको पूरा यहाँ पे डिक्लेरेशन दिया जाएगा कि किस आधार पे कट ऑफ रिलीज़ की जाएगी। जैसा कि आपको पता है 30 नंबर जो हैं, अब ये 30 नंबर का टोटल खेल है। 5 नंबर आप भूल जाइए, 5 नंबर क्योंकि वो स्पेशल कैटेगरी के लिए हैं, जो कि ये देख लीजिए, ये देख लीजिए, ये देख लीजिए, ये देख लीजिए। ठीक है, इनमें सब में है। तो हम आपको बता दें कितनी कट ऑफ एक्चुअल में जाने वाली फाइनल में। तो महिला के लिए 5 नहीं है, बाकी जो भूतपूर्व सैनिकों के लिए 5 अंक दिए गए हैं और अन्य कैटेगरी के लिए 5 अंक दिए गए हैं। ठीक है, और यहाँ पे वो उनको अधिमान 5 अंक दिया जाएगा, जो कि मैक्सिमम लोगों को नहीं मिलेगा, केवल कुछ ही लोगों को मिलेगा 5 अंक। तो उसको आप ना जोड़ें, केवल आप यहाँ पे 65 प्लस
30 मतलब 95 का स्कोर मान के चलिए। तो इसमें कितनी कट ऑफ जाने वाली है यहाँ पे हम आपको दिखाएंगे। जिन लोगों को ग्रेजुएशन में 60 प्लस हैं और इंटरमीडिएट में 60 प्लस हैं, तो उनको घबराने की ज़रूरत नहीं है। जो लोग इसमें क्वालिफाई हुए हैं उन लोगों को सभी को वहाँ पे फाइनल में सेलेक्ट कर लिया जाएगा। बस शर्त यह है कि आपकी टाइपिंग निकल जानी चाहिए। टाइपिंग अगर आप निकाल देते हैं तो आपको 100% सिलेक्शन मिल जाएगा यहाँ पे, ठीक है। और जिन लोगों के 30 नंबर बन रहे हैं, मतलब कि 60 ग्रेजुएट में है, 60% प्लस और 60% प्लस इंटरमीडिएट में है, तो उनको यहाँ पे 20 नंबर मिलने वाले हैं, यहाँ पे 10 नंबर मिलने वाले हैं, टोटल 30 नंबर मिलने वाले हैं, ठीक है। तो यहाँ पे जो ज़रूरी बातें हैं, और आपको बता दें फाइनल कट ऑफ कितनी जाएगी। जिन लोगों के नंबर कम है उन लोगों को थोड़ा ध्यान देने की आवश्यकता है। और कट ऑफ जो है मैक्सिमम लोगों की, जो इसमें इतने लोगों को हमने सेफ बता दिया कि अनारक्षित के लिए 42 + 23 + 30 मतलब कि 72 + 23 अंक जिनके आ रहे हैं उनका सिलेक्शन 100% हो जाएगा। अगर आप क्वालिफाई करते हैं, अगर आप टाइपिंग टेस्ट में क्वालिफाई करते हैं। ये अनारक्षित के लिए है 72.23%, अनारक्षित के लिए, EWS के लिए, अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए। और साथ ही ST के लिए अगर बात करें तो ST के लिए 33.61 + 30 मतलब कि 63 + 61 कट ऑफ ST की जाने वाली है। और SC की बात अगर करें तो SC की 70.82 नंबर जिनके हैं उनकी कट ऑफ जाएगी। आपको ये नंबर केवल जोड़ के देखना है, जो आपके ग्रेजुएट और इंटरमीडिएट के मार्क्स के आधार पे कट ऑफ है उसको जोड़ के देखना है। तो ये हुई आपकी कट ऑफ। और भी अगर कोई आपको जानकारी यहाँ महिला की अगर देख लें तो महिला की भी 43 + 45 मतलब कि 73.45 यहाँ पे कट ऑफ जाने वाली है महिला की भी। और आपको बता दें विकलांग की भी इसी तरीके से 69.40 जाएगी। और आपको बता दें इससे कम कट ऑफ जा सकती है। हाँ, यह ज़रूर है, इससे कम कट ऑफ भी जा सकती है, क्योंकि जो 13,000 अभ्यर्थियों ने यहाँ पे उत्तीर्ण किया है तो इसमें से मैक्सिमम लोगों के दोनों में 100 मतलब 60 प्लस नहीं होंगे, या फिर किसी के ग्रेजुएट में है तो इंटरमीडिएट में नहीं है, किसी के इंटरमीडिएट में है तो ग्रेजुएशन में नहीं है। तो ये आपको ध्यान में रखना है। तो यह जो वीडियो है ये आप लोगों को यही गाइडेंस देगा कि आप अगर इंटरमीडिएट और ग्रेजुएट में हैं तो 60% प्लस तो आप 100% सेफ़ हैं। अगर इससे कम मार्क्स आपके होते हैं तो हो सकता है थोड़ा दिक्कत आ जाए, मगर आपको टाइपिंग टेस्ट ज़रूर देना है और आप हो सकता इसमें उत्तीर्ण हो जाएं। तो वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताएं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।